हमारे हकीम बाबा गांधी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस बेल आइकॉन को दबाएं लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक देखें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, माशाल्लाह मेरा चैनल बहुत अच्छा चल रहा है आप लोगों की मोहब्बत से। अल्हम्दुलिल्लाह, अगर ऐसी आप लोगों की मोहब्बत रहेगी, इंशाल्लाह आप लोगों की खिदमत में बहुत बेहतरीन नुस्खे लेकर आऊँगा मैं। और ये जो नुस्खा है बहुत बेहतरीन नुस्खा है जो बताने जा रहा हूँ। आज का जो टॉपिक है ये जो है मौसमी सर्दी खांसी के लिए है। घर घर में जो है आज के घरों में बच्चे बड़े ज़ईफ़ हर किसी को सर्दी खांसी, बहुत सारी दवा इलाज कर लिए फिर भी नहीं जा रही है, उन लोग के लिए बहुत बेहतरीन है। और जो लोग जिनको एलर्जी है सर्दी की, हमेशा एलर्जी रहती है, हमेशा सर्दी रहती है, उन लोग के लिए भी फ़ायदेमंद है। और जो छींकनी आती है उन लोग के लिए भी फ़ायदेमंद है। और खांसी में भी हर किस्म की बलगमी खांसी आती है, खुश्की खांसी आती है। वो बलगमी हो कि खुश्की हो, दोनों में दवा काम करेगी। हाँ दोस्तों, ये नुस्खा जो है सिर्फ इसके अंदर 3 ही चीज़ें हैं, वो भी बता दूं आपको मैं 3 चीज़ें क्या है। इसके अंदर तुलसी है, तुलसी की पत्ती और 2 काली मिर्च लेना है हमें, और थोड़ा सा सौंठ का टुकड़ा लेना है, 1-2-3 ग्राम जितना। सौंठ हो तो सौंठ ले लेवे घर पे, या वरना अदरक रहेगी तो अदरक भी चलेगी। ठीक है, हम ये 3 चीज़ें ले लिए। पहला तो हमको लेना है तुलसी के 21 पत्ती लेना है हमें। वो 21 पत्ती को लेके साफ पानी में धो लें। ठीक है, साफ पानी में धो के उसको अलग बर्तन में रख दें। फिर उसके बाद 2 काली मिर्च ले लें और 3-4 ग्राम जितना सौंठ का टुकड़ा या अदरक, दोनों में से जो भी है घर में, वो दोनों में से कोई भी आप एक चीज़ यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो शाम के टाइम पे करीबन 2 गिलास पानी में ये तीनों चीज़ों को भिगो देना है। इन तीनों चीज़ों को भिगाव कर रात सोते समय इतना पकाएं कि पानी आधा हो जाए। पानी आधे से भी कम हो गया तो छान लें। छान के नीम गर्म पानी रहा, हल्का सा पीने जैसे लायक का पानी हो गया, ज़्यादा ठंडा भी ना कर दें ना ज़्यादा तेज़ गर्म ना पिए। ठीक है, जब पीने जैसा हो गया तो उसको रात सोते समय पी के सो जाया करें। इंशाअल्लाह 7 दिनों के अंदर पुरानी सी एलर्जी वाली सर्दी खांसी और जो एलर्जी होती है छींकने की, उनके लिए भी बहुत ही काफ़ी फ़ायदेमंद है। और इंशाल्लाह एक ही हफ्ते में काफ़ी फ़र्क पड़ जाएगा। अगर पुरानी से पुरानी भी रही तो अगर इसको 20-21 दिन भी पी लेवे तो कोई नुकसान वाली चीज़ नहीं। उल्टा ये हमारे सीने के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। हमारे सीने को साफ़ करता है, हमारे सीने की नलियों को साफ़ करता है। जो सूखा हुआ बलगम होता है, जिन लोगों को सांस की तकलीफ़ होती है, उन लोग के लिए भी ये नुस्खा बहुत ही फ़ायदेमंद है। और जिनको बार बार बलगम होता है उन लोग के लिए भी नुस्खा काफ़ी फ़ायदेमंद है। और इन नुस्खों को ज़रूर इस्तेमाल करें और फैज़ उठाएं। और ये नुस्खा मैंने काफ़ी सालों से हम लोगों को बताते आ रहे हैं, लोग इस्तेमाल कर रहे हैं और उन लोग को सबको आराम मिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। हाँ, अगर देखो दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अगर पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल हकीम बाबा गांधी को सब्सक्राइबर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ठीक है दोस्तों, फिर इंशाल्लाह अगले वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।